सो है गाइस, आपका वीडियो को थंबनेल देख के आपको पता चल चुका होगा किस टॉपिक पर होने वाला है। सो आज कुछ नहीं बताने वाला हूँ, सबसे पहले ये सुन लेते हैं। तो यार मतलब ये जो फनी इफेक्ट है, फनी साउंड है, इसे आप अपने वीडियोस के अंदर कैसे लगाएं। मैं भी कभी कभार लगाता हूँ, मेरे जो व्यूअर है उसे भी देखने में मज़ा आता है वीडियो को, ठीक है। तो इस तरीके से आप अपनी वीडियोस के अंदर मैं जो बताने वाला हूँ इस ट्रिक की मदद से आप अपनी वीडियोस के अंदर फनी इफेक्ट वगैरह लगा सकते हो। तो वीडियो के अंत तक बने रहना। इसके लिए आपको कोई थर्ड पार्टी एप्लीकेशन या किसी भी वेबसाइट के अंदर जाना नहीं पड़ेगा। मैं आपको सारा कुछ स्टेप बाय स्टेप और लाइव प्रूफ दिखाने वाला हूँ, एक्सप्लेन भी करने वाला हूँ आपको कौन से डाउनलोड करना चाहिए और कौन से नहीं करना चाहिए। तो वीडियो के अंत तक बने रहना। और मैं हूं एमडी कमल, आपको वेलकम एमडी कमल के एक नए वीडियो में। चैनल पर नया चैनल को सब्सक्राइब मत करना, पहले वीडियो को पूरा वॉच करना, उसके बाद डिसाइड करना। अच्छा लगे तो सब्सक्राइब कर देना, बेल आइकन को प्रेस कर देना। तो यार बिना टाइम और उसके बिना देरी के वीडियो शुरू करते हैं। चलते हैं हमारी मोबाइल फोन स्क्रीन पर, कैसे करते हैं सारा कुछ आपको स्टेप बाय स्टेप दिखा देते हैं। तो गाइस हम अपनी मोबाइल की होम स्क्रीन पर आ चुके हैं। मैं आपको स्टेप बाय स्टेप दिखाने वाला हूँ कैसे आपको डाउनलोड करना है, ठीक है। तो वीडियो को जो है एंड तक बने रहना होगा आपको, उसके बाद ही आप डाउनलोड कर सकते हो, वो भी फ्री में। इसके लिए आपको कोई कॉपीराइट क्लेम वगैरह नहीं आएगा। बस यार बिंदास चलाओ, यूज़ करो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो यार बिना टाइम वेस्ट के बिना देरी के वीडियो शुरू कर दो। ऑलरेडी वीडियो स्टार्टेड है, तो मुद्दे की बात पे आते हैं। देखो यार पहले बात सुन लो, उसके बाद दिखाना हूँ कि क्या, क्योंकि भाई अगर बात पूरा नहीं सुनेंगे तो आप बहुत बाद में कहेंगे भाई ऐसा ठीक वर्क नहीं कर रहा है, ऐसा वैसा। आप आपने जो बताया था वो कॉपीराइट वगैरह आ जाता है। तो वीडियो के अंत तक बने है ना, तभी आप कॉपीराइट से बच सकते हैं और कुछ भी नहीं आएगा। क्लियर तरीके से आप यूज़ कर सकते हैं। मैं भी फाइनली यूज़ करता हूँ। मेरे एक वीडियो पर भी कॉपीराइट क्लेम या फिर कॉपीराइट स्ट्राइक भी नहीं आया है, कम्युनिटी गाइडलाइन स्ट्राइक भी नहीं आया, ठीक है। तो मैं एकदम फुल्ली कह लो, फुल्ली एकदम फ्री हूँ, क्लीन हूँ मैं। मेरा चैनल पे कोई भी मेरी स्ट्राइक वगैरह नहीं आया, दिक्कत भी नहीं है। तो यार बिना टाइम वेस्ट शुरू करता वीडियो, क्योंकि भाई वीडियो ज़्यादा बड़ा नहीं करूँगा, छोटा ही करूँगा, ठीक है। आज मूड नहीं है वीडियो वीडियो बनाने की मूड नहीं था, फिर भी बना रहा हूँ क्योंकि मेरा काम है रोज़ाना ऐसे ही वीडियो मैं आपको लेकर आपके लिए लेकर आता रहता हूँ। क्योंकि भाई अगर नहीं लेकर आऊँगा तो आप बहुत बाद में बोलेंगे भाई रोज़ाना वीडियो लेकर आता है, बट फिर भी बीच में कभी कभार छोड़ जाता है। ऐसा नहीं करूँगा, ठीक है। तो मैं रेगुलर वीडियो लेकर आता रहूँगा, ठीक है। अगर सपोर्ट करेंगे तो हाँ लेकर आ सकता हूँ, विदाउट नहीं लेकर आ सकता। क्योंकि भाई अगर सपोर्ट करेंगे तो ही आगे जा सकता हूँ, विदाउट नहीं जा सकता। तो सबसे पहले आपको क्या करना होगा, सबसे पहले आपको जाना होगा अपनी यूट्यूब पर। तो खैर मैं आपको कॉपीराइट फ्री वगैरह डाउनलोड करके दिखाऊंगा, ठीक है। कोई भी ऐसा चीज़ जो मैं आपको कॉपीराइट क्लेम आएगा ऐसा दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो यहाँ यूट्यूब पर जाना होगा और मेरा मोबाइल का रैम ज़्यादा नहीं है इसलिए ऐसा बता रहा है, ठीक। थोड़ा बहुत लोडिंग लेता है। तो यहाँ पर कुछ नहीं करना है, बस जो ऐसा बता रहा हूँ वैसा ही करो, बस तमाशा देखो, मज़ा देखो यार। तो सबसे पहले आपको क्या करना होगा, सबसे पहले आपको सर्च आइकन पर क्लिक कर लेना होगा। सर्च आइकन हर एक यूट्यूब पर होता है, ठीक है। तो यार दिख रहा है मेरा नाम ही फर्स्ट में दिख रहा है यार। तो मेरा एक अलग चैनल है, अलग मेल आईडी से मैं लॉगिन करके रखा हूँ इस यूट्यूब पर अभी। तो यहाँ आपको क्या सर्च करना होगा, आप किसी मूवी का फ़नी इफेक्ट डाउनलोड करना चाहते हैं तो उसका जो जैसे कि अक्षय कुमार का जिस तरीके से आप डाउनलोड करना चाहते हैं उसका अक्षय कुमार नाम लिखना होगा। और उसके बाद जो थोड़ा बहुत उसका डायलॉग यहाँ लिख देना होगा। उसके बाद आपको जो बताने वाला उसका करना, ठीक है। तो मैं ऐसा कुछ नहीं लिखने वाला हूँ, तो यहाँ मैं लिखूँगा फ़नी इफेक्ट, ठीक है, इफेक्ट साउंड। तो यहाँ साउंड सर्च करने के बाद आपको यहाँ दिख जाएगा, बहुत सारा ऑप्शन वगैरह दिख जाएगा, बहुत सारा दिख जाएगा। और कॉपीराइट फ्री यहाँ नहीं, इससे आपको बहुत रिस्क हो सकता है डायरेक्ट यहाँ से डाउनलोड करेंगे तो एक बार इसलिए मैं आपको दिखा रहा हूँ कि मैं देखो भाई अगर आपके वीडियोज़ के अगर कॉपीराइट क्लेम वगैरह स्ट्राइक वगैरह आ जाए तो वीडियो चैनल की बहुत खतरे हो जाए। चैनल इतना खुद को ही अच्छा नहीं लगता कि चैनल पर अच्छा नहीं लगता वीडियो बनाने के मन नहीं कर रहा, ठीक है। तो मेरे चैनल पर एक ऐसा हुआ था, 1500 सब्सक्राइबर था यार, बहुत दिक्कत आया था। मैंने उस चैनल को छोड़ दिया और न्यू चैनल ओपन किया और इससे क्लियर वीडियो अपलोड कर रहा हूँ, ठीक है। तो यहाँ आपको क्या करना होगा, यहाँ आपको 3 डॉट पर देख रहा होगा, 3 डॉट पर क्लिक कर लेना होगा, ठीक है। और यहाँ आपको फिल्टर्स पर क्लिक करना होगा और यहाँ आपको दिख रहा होगा नीचे बहुत सारा ऑप्शन दिख जाएगा फ्यूचर्स के अंदर, ठीक है। तो यहाँ आप क्रिएटिव कॉमन्स यहाँ क्लिक कर लेना होगा और अप्लाई कर देना होगा। तो यहाँ आप देख सकते हैं क्रिएटिव कमेंट करने के बाद यहाँ जो आपका जो वीडियो मिलेगा आपको वो एकदम कॉपीराइट फ्री है। यहाँ आप कोई सा भी डाउनलोड कर सकते हो। जो फर्स्ट में आपको दिख रहा है वीडियो का डिज़ाइन वगैरह दिख रहा है, वो वहाँ आप देख सकते हैं बहुत क्या 5 मिनट का है 5 सारा कॉमेडी का जो साउंड है एक वीडियो में कन्वर्ट करके यहाँ अपलोड कर दिया है, ठीक है। तो आपको नीचे दिख रहा होगा 1 मिनट 35 सेकंड का दिख रहा होगा, यहाँ आपको नीचे दिख जाएगा 2
आप जितना डाउनलोड करना चाहते हैं, लाइक एक मैं सुना देता हूँ, ठीक है ना। तो यहाँ एक बार सुना देता हूँ आपको, तो वीडियो के अंत तक बने ना, ठीक है। तो मैं बोलना बंद कर देता हूँ, ठीक है। तो पहले सुन लेते हैं। तो यार आप देख सकते हैं, मतलब कुछ सा मैं और एक आपको दिखा देता हूँ, ठीक है। और एक दिखा देता हूँ यार, ये तो मतलब आप शायद सोचेंगे कि भाई ये तो मतलब समझ ही आ रहा है कि कौन सी वीडियो है, ठीक है। तो ये भी दिखा देता हूँ आपको, ये मतलब 10 सेकंड की है, ठीक है। तो मतलब ऐड आ रहा है, ठीक है। यूज़ कर देते हैं इसको। तो यार सोच सकते हैं, मतलब अगर ये हमारी वीडियोस के अंदर रहेगा और हम वीडियो मतलब कुछ फनी टाइप की बनाएंगे, तो कोई भी यूज़र अगर आपको वीडियो से क्लिक करेगा तो वीडियो को छोड़ने का मन ही नहीं करेगा यार, मतलब कुछ भी यार। तो यार मतलब यार होप करता हूँ वीडियो आपको अच्छा लगा, अच्छा तो लाइक करो, और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करो और बेल आइकन को प्रेस कर देना, क्योंकि मैं रोजाना आपके लिए ऐसे ही वीडियो लेकर आता रहता हूँ। और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के, तब तक के लिए स्वस्थ रहो, मस्त रहो।